आज हम आप सभी के लिए जीके का फ्रेश ट्रिक लेकर फिर से हम आप सभी के पास हाजिर हो चुके हैं। आज का जीके का फ्रेश ट्रिक क्या है, आइए इस वीडियो के तहत हम आप सभी को बताते हैं। बहुत ही गजब का ट्रिक है दोस्तों। आज हम आप सभी के पास प्रदर्शित करने वाले हैं पाउंड जो मुद्रा है उसका प्रयोग करने वाले देश कौन कौन से हैं, यानी कि कौन से कंट्री जो है पाउंड मुद्रा को किया जाता है। तो उसके लिए ट्रिक याद रखिएगा, सीमा सा सुमी ले आई, सीमा सा सुमी ले आई। आइए इन सभी का अर्थ समझते हैं। सबसे पहले जो यहाँ सी लिखा हुआ, इसका सी का यहाँ पर मीनिंग समझते हैं कि सी मतलब यहाँ पर क्या होता है। तो दोस्तों बता दें, सी मतलब होता है सीरिया। क्या होता है? सीरिया। उसके बाद नेक्स्ट है माँ। इस माँ का भी अर्थ यहाँ पर समझ लेते हैं। माँ मतलब होता है माल्टा। क्या होगा? माल्टा। नेक्स्ट है दोस्तों आगे जो है सा। सा मतलब होगा साइप्रस। उसके बाद नेक्स्ट है सू। इस सू का भी अर्थ यहाँ पर समझते हैं। सू मतलब होगा सूडान। सू मतलब क्या होगा दोस्तों? सूडान। नेक्स्ट है मी। इस मी का भी अर्थ यहाँ पर समझ लेते हैं। मी मतलब होगा मिस्र। क्या होगा दोस्तों? मिस्र। उसके बाद नेक्स्ट है ले। ले मतलब होगा लेबनान। क्या होगा? लेबनान। आगे है दोस्तों आ का मतलब होगा आयरलैंड। आयरलैंड। नेक्स्ट है दोस्तों ई मतलब होगा इंग्लैंड। इंग्लैंड। देख पा रहे हैं, सी यहाँ से, माँ यहाँ से, फिर सा यहाँ से, सू यहाँ से, फिर मी यहाँ से, ले यहाँ से और आई और ई यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो है सीरिया, माल्टा, साइप्रस, सूडान, मिस्र, लेबनान, आयरलैंड, इंग्लैंड, ये सब सारे एक ऐसे कंट्री हैं जहाँ पर जो है करेंसी जो है मुद्रा करेंसी चलता है, यानी कि पाउंड जो है पाउंड करेंसी जो है चलता है। तो ये सब सारा कंट्री का नाम आसान ट्रिक से याद रखिएगा। सीमा सा सुमी ले आई और आपका जो है जीके काफ़ी कम समय में काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन आप कर सकते है ना दोस्तों। काफ़ी गजब का ट्रिक, काफ़ी मज़ेदार ट्रिक। अगर ट्रिक अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी प्रकार से कोई नई और इंटरेस्टिंग ट्रिक के साथ। ट्रिक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।